नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है हमारे चैनल ओम आलोक पर। आप जो हमें लाइक कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं और हमारे वीडियोस को शेयर भी आप बहुत कर रहे हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, आपके लिए नित्य नया कुछ करते जा रहे हैं। हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि वीडियोस के प्लेलिस्ट हमने अलग से तैयार कर ली। जैसे आप पूछते हैं ना कि इसके और कोई उपाय है, तो हमने प्लेलिस्ट बना के आपको देते जा रहे हैं। प्लेलिस्ट में उस तरह के सारे वीडियो आपको एक बार में देखने को मिल जाते हैं। आपको सुविधा ये हो जाती है, तो आपको सुविधा बनी रहे इसके लिए हम कर रहे हैं। हमारा आपसे अनुरोध है और ये हाथ जोड़ के अनुरोध है, जैसा आपने हम पे भरोसा बनाए रखे हमें सब्सक्राइब करें। दोस्तों, मैं तो आपको बताता रहता हूँ ना तरह तरह के उपाय, जड़ी बूटियां वगैरह। कुछ लोग कहते हैं अघोरी उपाय भी मैंने बताए। हाँ बताएं, पर जड़ी बूटियां भी मैंने बताई। तो खांसी के उपाय आज बता रहा हूँ। खांसी में कौन कौन सी जड़ी बूटियां कैसे काम में आएंगी। कटेली की जड़ का अर्क, पीपल एक जड़ी होती है जो आप जाके आयुर्वेदिक जड़ी बूटी वालों से मांग सकते हैं। उसके साथ यदि आप सेवन करें थोड़ा सा मात्रा में लेके, तो आपको खांसी से मुक्ति मिलेगी। अर्जुन के पेड़ की छाल का चूर्ण बनाने पीस के अडूसे के अर्क में भिगोए। एक तरफ क्या करें, मिश्री घी शहद पीस के साथ में मिला के रख लें, और फिर जब आपको इसका सेवन करना हो उन दोनों को एक एक चम्मच लें और मिला के आपस में फिर इसका सेवन कीजिए। इससे बहुत पुरानी खांसी भी खत्म होती है। 2 प्रकार की कटेली होती है, अब तक तो आपको पता लग गया होगा। वो दोनों प्रकार की कटेली लें, दाख, वासा, कपूर, सोंठ और पीपरी, खस और खस के दाने का अर्क निकालें। सबको मिला के पीस लें, पीस के 4 सूती कपड़ों में छान लें, तो जो आएगा वो अर्क होगा। इस अर्क का सेवन चीनी और शहद के साथ मिला के इसका सेवन कीजिए। इससे पुरानी खांसी और पुरानी सूखी खांसी भी खत्म होती है। और साथ में हमारे चैनल ओम आलोक को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम आपको यही कुछ और इसी प्रकार के और भी चीजें बताते रहेंगे। फिर मिलेंगे इसी चैनल ओम आलोक पर किसी और क्लिप पर। नमस्कार।